अस्सलामुअलैकुम। रात का वक़्त है और मैं हूँ कॉलेज स्ट्रीट पे। स्नो पड़ी हुई है हर तरफ, ठंडी बहुत है और काफ़ी पीने का वक्त आ गया। चलें आपको ले चलते हैं टिम हॉर्टन, जो कि लाहौर में भी नई नई खुली है, और उनसे लेते हैं काफ़ी। ये 24 आवर होती है, इनसे लेते हैं काफ़ी। आगे हैं शॉपिंग की, डोर पुल करें इनसाइड। ये इनसाइड का सीन है। सीख लेंगे डबल टी, medium, yeah, medium double steep tea please, and it's fresh, Yeah, it's fresh. thank you। वीडियो मैं थोड़ी बना ला, थोड़ा गुस्सा तो नहीं आऊगा। अब बेकरी का स्टफ है जी, टिम हॉर्टन का। वाइल्ड बेरी मफिन है, चॉकलेट चिप्स मफिन है, चॉकलेट डिप डोनट हैं, क्रोसेंट्स हैं, और ये इनकी नई आइटम है, अभी 2-3 महीने ही हुए हैं लॉन्च हुई को। हर्ब एंड गार्लिक मैंने जैलोपिनो ये टेस्ट की हुई हैं, अच्छी हैं और स्पाइसी भी हैं थोड़ी सी। ये जी हमारी आ गई है टी बन के, डबल स्टिफ टी। क्योंकि ना बहुत ज़्यादा रश होता है, तो लोग कह रहे हैं पता नहीं पागल हो रहे हैं। स्टारबक्स से तो नहीं ना मिल सकते ये। स्टारबक्स की क्वालिटी उन लोगों की बहुत आला चीज़ है। और वैसे चाय ली है जी इनसे, चाय इनकी है ठंडी, और मैंने इनसे रिक्वेस्ट की है वो नहीं ब्रू कर रहे हैं हमारे लिए टी स्टिकी। ये सामने स्टिकी की मशीन है, इसमें से ब्रू करेंगे, वो करके हम ब्रू दे देंगे। इनकी सबसे अच्छी टी है, काफ़ी मुझे इनकी बिल्कुल पसंद नहीं। कॉफ़ी पीनी हो तो स्टारबक्स की, वो चाय नहीं बनाते, इसलिए फिर इनसे चाय लेने आ जाता हूँ। क्योंकि हम लोग चाय पीते हैं तो चाय मुझे अच्छी लगती है, इसलिए मैं चाय इनसे पीता हूँ। और कॉफ़ी जब पी लूँ तो फिर ब्लड प्रेशर बूस्ट कर जाता है।